हमारे सोलर सिस्टम में कुल 8 प्लैनेट्स हैं और ऐसा ज़रूरी नहीं कि इन सभी प्लैनेट्स पर जीवन हो। अभी तक वैज्ञानिक ये मानते हैं कि हमारे सोलर सिस्टम में मात्र पृथ्वी एक ऐसी प्लैनेट है जिस पर अभी जीवन चल रहा है। लेकिन इस बात को भी नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता कि वैज्ञानिक लगातार पृथ्वी के बाहर जीवन की तलाश कर रहे हैं और इसी कोशिश में वैज्ञानिकों ने कई सारे अंतरिक्ष यानों को पृथ्वी के बाहर सौरमंडल के बाकी के प्लैनेट्स तक पहुंचाया है ताकि ये पता किया जा सके कि आखिर सौरमंडल के बाकी के प्लैनेट्स पर जीवन कैसा है। भले ही वैज्ञानिकों ने ये मान लिया है कि पृथ्वी के अलावा सौरमंडल के किसी भी प्लैनेट पर जीवन संभव नहीं है, लेकिन हमारे सौरमंडल में कुछ ऐसे प्लैनेट्स भी हैं जिन पर या तो कभी जीवन हुए होंगे या फिर कभी जीवन हो सकते हैं। आज के इस वीडियो में हम आपको इन सब से अलग हमारे सौरमंडल के सभी प्लैनेट्स की आवाज़ सुनाएंगे जिसे अंतरिक्ष यानों द्वारा रिसर्च के टाइम कैप्चर किया गया था। और आप हमें कमेंट करके ये बता सकते हैं कि आपको इनमें से किसकी आवाज़ सबसे प्यारी लगी। मरकरी यानी बुध हमारे सूर्य का सबसे करीब होने के साथ ही ये हमारे सौरमंडल का सबसे छोटा ग्रह है। इसकी आवाज़ को यूरोपीय एजेंसी के बेबी कोलंबो अभियान के दौरान पहली बार रिकॉर्ड की गई थी और इसकी आवाज़ भी कुछ ऐसी ही है। वीनस पृथ्वी की बहन कहे जाने वाली शुक्र, जिसे सौरमंडल का सबसे गर्म ग्रह भी कहा जाता है, जिसकी सतह का औसतन तापमान हमेशा ही 450 सेंटीग्रेड से ऊपर का रहता है। इसकी आवाज़ को पहली बार नासा के पार्कर सोलर प्रोब मिशन के दौरान रिकॉर्ड किया गया था और इसकी आवाज़ कुछ ऐसी है। अर्थ यानी पृथ्वी हमारे सौरमंडल का वो ग्रह जिस पर हम आप मानव सभ्यता समेत पूरी जीवन बसती है। इस ग्रह को वैज्ञानिक सौरमंडल के जीवन का केंद्र भी कहते हैं और इसकी आवाज़ भी कुछ उतनी ही प्यारी लगती है। मार्स यानी मंगल सौरमंडल का वो ग्रह जिस पर वैज्ञानिक मानव जीवन बसाना चाहते हैं, जिसे इंसानों के नए घर के रूप में देखा जा रहा है। इस ग्रह पर शायद कभी जीवन हुआ होगा जिसे वैज्ञानिक वापस पहले जैसा बनाना चाहते हैं और इसकी आवाज़ भी कुछ ऐसी ही लगती है। जुपिटर यानी बृहस्पति जो हमारे सौरमंडल का सबसे बड़ा प्लेनेट है, जिसने अपने स्ट्रॉन्ग मैग्नेटिक फील्ड और हाई ग्रेविटेशनल फोर्स के चलते हमारे सौरमंडल के बाहर से आने वाली विपत्तियों से हमारी रक्षा की है। इसकी आवाज़ भी कुछ ऐसी ही लगती है। सैटर्न यानी शनि जुपिटर के बाद हमारे सौरमंडल का सबसे बड़ा ग्रह है। इसके चारों ओर धूलकण से बना एक बड़ा और विशाल रिंग उपस्थित है। इस ग्रह का घनत्व इतना कम है कि अगर इसे किसी महासागर में डाल दिया जाए तो ये वापस से तैरने लगेगा और इस ग्रह की आवाज़ भी कुछ ऐसी ही लगती है। यूरेनस और नेपच्यून जो हमारे सौरमंडल का सबसे दूर स्थित ग्रह है, जहाँ तक सूर्य की रोशनी भी ठीक से नहीं पहुँच पाती है और इसकी आवाज़ भी कुछ ऐसी ही लगती है। सन यानी हमारे सौरमंडल का इकलौता स्टार जिसके चारों ओर पृथ्वी समेत बाकी के प्लैनेट्स चक्कर लगाते हैं। इसकी आवाज़ को नासा के पार्कर सोलर सन यानी हमारे सौरमंडल का इकलौता स्टार जिसके चारों ओर पृथ्वी समेत बाकी के प्लैनेट्स चक्कर लगाते हैं। इसकी आवाज़ को नासा के पार्कर सोलर प्रोब मिशन के दौरान रिकॉर्ड किया गया था, जिसकी आवाज़ ने नासा के वैज्ञानिक समेत हर किसी को चौंका दिया था, क्योंकि इसकी आवाज़ हमारे वेदों और ग्रंथों से मिलती है। हमारे सन की आवाज़ ऐसी लगती है जैसे मानो कोई ओम शब्द का उच्चारण कर रहा हो।